यह गाय और उसका मुन्ना दोनों अपने घर के बाहर एक गड्ढा खोदते हैं और उसमें गेंदे के फूल का पेड़ लगा देते हैं। फिर वे उस पर पानी डालते हैं। धीरे धीरे गेंदे के पेड़ में बहुत सारे फूल खिलने लगते हैं। लेकिन एक दिन एक बदमाश बंदर आ जाता है और आरी से गेंदे के पेड़ को नष्ट करने लगता है। मुन्ना यह सब देखकर अपनी मां को बताता है। गाय बंदर के पास जाती है, लेकिन बंदर ताकतवर होने के कारण गाय को बहुत मारता है। बंदर के जोरदार वार से गाय लड़खड़ाकर जमीन पर गिर जाती है। फिर गुस्से में आकर गाय पुलिस को फोन करती है और सारा मामला बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेती है और उस बदमाश बंदर को पकड़ कर ले जाती है। यह क्या, अभी तक आपने इस बेचारी गाय के लिए